अगर छींक आए और छींक को रोक दे तो क्या होगा? कुछ नहीं, बस हल्का सा मौत हो सकता है या फिर बहरा भी हो सकता है। जब हम छींकते हैं तो हमारा छींकने का रफ्तार 150 किलोमीटर पर आवर की होती है। इसीलिए छींक को रोकने से दिमाग और कान पर भारी असर पड़ सकता है, जो कि हमारा मौत का कारण भी हो सकता है। हमारे शरीर का सबसे बड़ा ऑर्गन यानी अंग क्या होता है? टाइम देता हूँ, कमेंट कीजिए। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। सही आंसर है स्किन यानी त्वचा। हमारे बॉडी का सबसे बड़ा ऑर्गन यानी अंग है त्वचा। तो ऐसे ही मजेदार फैक्ट सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।